मशहूर है तो क्या प्रॉब्लम है वन में ता ना मुझे पान से हैवी ट्यूब ये तो करियो ती सु क्या गलत छ क्या गलत छ ये गवर्नमेंट की तरफ ना इशुन की एल बेन है तेल कर हा बतेल कर सो हेलो फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू माय चैनल सोहैब व्लॉग्स। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और खैर आफियत से होंगे। सो भाई लोग ये देख रहे हो सर्दियाँ आ चुकी है। पिछले 4 दिन से यहाँ पे सिर्फ बारिश हो रही है और थोड़ी धूप निकली हुई है तभी थोड़ा सर्दी कम हुई है, वरना इतनी सर्दी बाहर भी निकला 4 दिनों से। तो आज का वीडियो कुछ ऐसा रहने वाला है कि आज मैं जाना है, मुझे तो परसों ही शोरूम वाले ने फ़ोन कर दिया था कि आपकी बाइक की आरसी आ चुकी है और वो जो मेरा हैलोजन बल्ब है वो जो ख़राब हुआ था वो आ चुका है, तो आइए और लगवाइए और अपनी आरसी ले जाइए। पर मैं नहीं जा सकता क्योंकि 4 दिन से बारिश पड़ रही थी, अभी थोड़ी धूप निकलने लगी है। तो चलते हैं वहाँ पे, देखते हैं क्या सी रहता है। आप वीडियो के साथ बने रहिए। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज पर नए हो तो फॉलो और शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं सीधा अपनी बाइक पे। तो गाइस ये रही हमारी बाइक, आप देख सकते हैं इसकी हालत क्या हो चुकी है। पिछले 4 दिनों से बारिश पड़ रही थी, आप देखो क्या हालत होती है, बहुत पूरी बाइक गंदी हो रखी है। यहाँ से आप देख सकते हो हालत क्या हो चुकी है बाइक की। मैंने इस पर अपना कवर डाला हुआ था पर फिर भी, रेन कवर तो डाला हुआ था पर फिर भी गंदी हो चुकी है। आपको तो पता ही इतनी बारिश गिर रही थी। तो चलिए अपनी बाइक को कूल स्टार्ट करते हैं हम पहले। सो आज हमें जाना है, इसका जो ये वाला बल्ब है आपको पता ही है कि ये ख़राब हो चुका था, तो अब कंपनी वालों से मैंने नया मंगवाया है। तो आज वो पहुंच चुका है, इसी को हम लगवाने जा रहे हैं और हमारी आरसी जो है उनके पास वो हम लाएंगे। तो भाई लोग तो होने देते हैं अपनी बाइक को कोल्ड स्टार्ट, मिलते हैं आपको सीधा बाइक पे। तो भाई लोग हम आ चुके हैं अपनी बाइक पे, हमने अपनी बाइक को थोड़ा साफ भी किया है। तो चलिए चलते हैं। चलिए चलते हैं शोरूम की तरफ। आज 4 दिन के बाद बाइक चलाई मैंने यार, अलग ही फील आ रहा है, अलग ही वाइब आ रही है। तो सर्दी बहुत है यार। तो मेरे भाई का फ्रेंड था यार, मेरा भी फ्रेंड है मगर इसने पहचाना नहीं, इसको लगा वही है, तभी इसने गाड़ी आगे लाई थी। वेदर पे मैंने देखा था कि आज ही बारिश है मगर आज हुई नहीं, आज थोड़ी थोड़ी धूप निकली है, आप देख सकते हो। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आज ही चले जाते हैं क्योंकि मेरे एग्जाम्स बहुत क्लोज है, मैं फिर कोई व्लॉग नहीं बना पाऊंगा, इसलिए मैंने सोचा आज छोटा सा एक व्लॉग बना ही देते हैं। भाई बस कश्मीर में अब बाइक का सीज़न ख़त्म, अभी भी चलाएंगे लोग अगर मौसम थोड़ा खुशक रहा, तो जब चलाई कलान आएगा तो बस बात ख़त्म। ये देखिए आप, चेकआउट करें, शांति छाई हुई है सर्दी से। दिम हो आस पर क्या कर से हम पहुंच चुके हैं शोरूम पे। अभी हम मिलना थे आपको, नहीं बनवा क्या गरम कर दे अपने। अस्सलाम वालेकुम क्या साहब, जब भी मैं आता हूँ यहाँ पे कोई होता ही नहीं है, पता नहीं वो कहाँ जाता है वो हामिद भाई। ओ हाई बीम ये मोनमुद बे आरसी से आरसी क्या है क्या यार हाई बीम बात। तो अभी भैया इसमें
बल्ब एक्सचेंज करेंगे। ये हमारा नया वाला, वो ठीक होना चाहिए यार। अभी हम देखते हैं क्या सीन रहता है। पियोनिक्स चलो। हाँ बह कर मशहूर अगर क्या प्रॉब्लम है वन मे बह दिन फेसबुक 57 मशी कह मतलब खबर 57 मशी कह ना मे पान हैवी टूब दिस बह थरन लगे वोन से 57 कह बह बना वीडियो सर बन यार ना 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 ये तो करू ती क्या गलत अत क्या गलत ना यह कहें बैन आ तेल कर बह तेल लुक कमान करोड़ वो अथ लिखित पन मर्जी मगर गलत कमेंट कर लड़की मतलब लेख वेख तथ पे लेख वेख कर तथ पे पी तथ पे असल कमेंट कर क्या कर कमेंट कर सह गि खुशी बिह तेल शुक्रिया सर बस लगा आप को वो क्या 4 दिन रूद हिंगू भाई मेरा क्या तुम डंप माल ना जमीन तल बस शुक्रिया। तो आप लोगों ने देखा कितने अच्छे लोग, आज बहुत लोग मिले, बहुत से बातें की। पुलिस वाले ने भी बातें बहुत की मेरे से यार, मेरी चैनल भी सब्सक्राइब की, बहुत भाई लोगों ने सब्सक्राइब की। पुलिस वाला बोल रहा है बेचारा कि मैं अपनी चोटी में भेजूंगा सबको, 50 सब्सक्राइबर लाऊंगा आपको। सारे भैया भाई वहाँ पे एक यूट्यूबर था, उनने भी बोला कि हमें सिखाओ यार, हमें वो करो, हमें ये करो, हमें चैनल दो, हमें अपने इंस्टा दो। जब ऐसे लोग सपोर्ट करते हैं बहुत अच्छा लगता है यार, वरना आते हैं नेगेटिव कमेंट्स करने, वो डिमोटिवेट कर देते हैं। ऐसे इंसान मोटिवेट होता है। देखो अभी पुलिस वाले भैया आए, चाचा आए, वो भैया 2-3 आए वहाँ पे, सब आए, उनने इतना प्यार दिया, चैनल को सब्सक्राइब किया, और आज तो थे ही सब्सक्राइबर्स, और हंसी मजाक किया अच्छे से। तो एक अलग ही फीलिंग आती है, वाइब आती है जब ऐसे लोग सपोर्ट करते हैं। वरना क्या जाता है यार, मैं अच्छे से वीडियो बनाता हूँ, मतलब जब जहाँ मैं जाता हूँ वीडियो शूट करता हूँ, फिर लास्ट में एडिट करके पोस्ट कर देता हूँ, इतना ही काम। अब इसमें क्या बुराई है। यहाँ कश्मीर में एक बात है, यहाँ बहुत नेगेटिवनेस है, यहाँ के लोग बहुत नेगेटिव है। वो एक तो खुद करेंगे नहीं, दूसरा किसी को करने ही नहीं देंगे, इतना नेगेटिव है, इतना डिमोटिवेट कर देते हैं वो। मैं कहा बोल रहा हूँ, सारे आधे ही लोग हैं, जैसे कि ये लोग इतने अच्छे भी लोग हैं यहाँ पे कश्मीर में। तो हमारी बाइक का जो हैलोजन बल्ब था वो ठीक हो चुका है, हमने नया लगा लिया, और हमारी हमने आरसी भी अपनी पकड़ ली है। अब इसको लैमिनेट करवाते हैं घर में। तो इंश्योरेंस तो पिछली बार आपने पिछली वीडियो में देखा होगा, पकड़ा था हमने। तो हो गए बाइक के डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट। अब हमारी बस लाइसेंस का इशू है, जल्दी आ जाती। तो देखते हैं उसका क्या सीन रहता है। तो ये देखिए आप, धूप निकल चुकी है, अभी मज़ा आ रहा है बाइक चलाने में, क्योंकि थोड़ी गर्मी आ रही है, थोड़ी। सो गाइस अभी हम रुकते हैं यहाँ पे, देखते हैं कि हमारी हाई बीम चल रही है या नहीं। सो ये रही गाइस हमारी हाई बीम, ठीक हो चुकी है। ये आप देख सकते हैं, अभी कोई इशू नहीं है इसमें, ये आप देख सकते हैं। बस यही इसका काम करवाना था, और
ये रही हमारी आरसी क्योंकि हमने लाई है। ये देखिए आप बाइक की हालत, इसको अब साफ़ करते हैं घर में। सो गाइस आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर फेसबुक पेज पर नहीं हो तो लाइक और फॉलो कीजिए। मिलते हैं अगले एक नए व्लॉग में नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।